आप जो मदरसा देख रहे हैं, इस मदरसे का 5 लाख रुपए का बिजली का बिल आया हुआ है। बिजली के बिल से मुतालिक मुझे कोई मालूमात नहीं थी। जब से मालूमात हुई उसी वक्त से मैं इसकी भाग दौड़ में लगा हुआ हूँ ताकि इसको सही कराकर जमा किया जा सके। बार बार बिजली दफ्तर जाना, अधिकारियों से मिलना, नेताओं से मिलना, लेकिन कहीं से कोई रास्ता ना निकला। इसलिए मैं बहुत परेशान और मजबूर होकर ये वीडियो बना रहा हूँ। आप तमाम अहले ईमान वालों से गुजारिश की जाती है कि इस मुश्किल वक्त में हमारा साथ देकर मदरसे का ताउन फरमाएं और सवाब दारेन हासिल करें। और किसी भी तरीके से अगर कोई तहकीक करना चाहे तहकीक भी कर सकता है। अल्लाह ताला आप तमाम को बेहतरीन नेमल बदल अता फरमाए।